الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز, یہ سورہ علم نشرہ ہے جس کی کچھ تشریح پچھلے جمعہ سے شروع کی تھی. اس میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نعمتیں یاد دلائی ہیں, اور سب سے پہلے تو یہ فرمایا کہ علم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا؟ سینے کے کھولنے سے کیا مراد ہے, یہ پچھلے جمعہ میں تفصیل کے ساتھ عرض کر چکا ہوں. پھر آگے فرمایا کہ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ, اور ہم نے آپ سے آپ کا وہ بوجھ اتار دیا جس نے آپ کی کمر توڑ رکھی تھی. کمر توڑنا یہ ایک محاورہ ہے, یعنی کوئی آدمی کو کوئی فکر ہو, کوئی تشویش ہو, کوئی بوجھ انسان کے اوپر پڑا ہوا ہو اور شدت کے ساتھ پڑا ہوا ہو, تو محاورے میں کہا جاتا ہے کہ اس غم نے, اس تشویش نے, اس فکر نے میری کمر توڑ دی. تو وہ کون سا بوجھ تھا جس نے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا گیا کہ تمہاری کمر توڑ رکھی ہے؟ تو اس کی بہت سارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر افکار تھے, بہت سے مسائل تھے, لیکن سب سے اہم اور سب سے زیادہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بوجھ کی جو بات تھی وہ نبوت کی ذمہ داریوں کا بوجھ تھا, اور اس امت کی نجات, امت کو نجات دلانے کی کوششوں کا بوجھ تھا کہ جس ماحول کے اندر آپ دنیا میں تشریف لائے اور جس طرح آپ پر یہ ذمہ داری ڈالی گئی کہ وہ پوری دنیا جو کفر اور ضلالت میں ڈوبی ہوئی تھی اس کو ہدایت کے راستے پر لائیں اور اس کو جہنم سے نجات دلوائیں, اتنی بڑی ذمہ داری, اتنی بڑی ذمہ داری جو اس سے پہلے کسی پیغمبر پر نہیں آئی. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے جو پیغمبر آتے تھے ان میں سے ہر پیغمبر اپنی قوم کے اندر مبعوث ہوتا تھا. مثلا حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود کے اندر مبعوث ہوئے تھے,
और उन्हीं की हद तक आपको दावत देनी थी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद की तरफ मबऊस हुए थे, कौम आद ही की तरफ की हद तक आपको दावत देनी थी और दूसरी कौमों की तरफ दावत देने का आपको उन लोगों के ऊपर बोझ नहीं डाला गया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ये बनी इसराइल की तरफ मबऊस हुए थे, बनू इसराइल की हद तक उनकी दावत महदूद थी, लेकिन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला खातिमुन नबीयीन बनाया, आखिरी पैगंबर, और आपकी दावत सिर्फ कुरैश की हद तक या अरब की हद तक नहीं थी, पूरी दुनिया के लिए थी। और पूरी दुनिया के लिए भी दुनिया के आखिरी दिन तक, कयामत कयामत तक आपकी नबूवत का सिलसिला और आपकी दावत का सिलसिला जारी रहना था। तो आपकी दावत पूरी दुनिया के लिए थी, तमाम दुनिया के लिए थी, किसी खास कौम के साथ मखसूस नहीं थी। चुनाचे कुरान करीम में फरमाया, उमा अरसलना के इल्ला काफ्फतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, हमने आपको बशीर और नजीर बनाकर भेजा है। बशीर के माना खुशखबरी देने वाला जन्नत की, और नजीर के माना खबरदार करने वाला दोज़ख के अज़ाब से। ये बनाकर भेजा काफ्फतन लिन्नास, तमाम इंसानियत के लिए। तो ये जिम्मेदारी कि पूरी इंसानियत को, पूरी दुनिया को इस्लाम की दावत देनी है और उनको जहन्नम की आग से बचाना है, ये जिम्मेदारी का बोझ, सबसे बड़ा बोझ था जो नबी करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर डाला गया था। और जाहिर है कि उसका बोझ इतना था कि शुरू में जब आप पर वही नाजिल हुई तो आपको जाड़ा चढ़ गया था, लेकिन फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस बोझ को उठाने की न सिर्फ ये सलाहियत अता फरमाई, उसकी कुव्वत अता फरमाई, और अल्लाह तबारक व तआला ने वो सलाहियतें अल्लाह तबारक आपको अता फरमाई कि जिनके नतीजे में ये बोझ आपके लिए आसान हो गया। तो वज़अना अनका विज़रक, हमने आपका वो बोझ उतार दिया जिसने आपकी कमर तोड़ रखी थी। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने फिर अपने खास फजलो करम से तबीयत पर सकीनत नाजिल फरमाई, और वो तरीके अल्लाह तबारक तआला ने सुझाए कि जिसके जरिए दावत का ये काम आपके लिए आसान हो जाए। फिर रफ्ता रफ्ता आपके आवान और अंसार भी पैदा फरमाए, मददगार भी पैदा फरमाए। हजरत साहब किराम रजी अल्लाह तआलाइन ऐसे जानिसार साथी आपको अता फरमाए कि ऐसे जानिसार साथी रूए जमीन पर किसी और को नसीब नहीं हुए। ऐसे साहब के राम रजी अल्लाह तजमाइन आपको अता फरमाए। तो इस तरह आपने अल्लाह तबारक तारा ने वो बोझ सरकार दो आलम सलासम का हल्का कर दिया, वो बोझ उतार दिया। फिर फरमाया कि वो वगाना अनक विजरक लदी अनक वहरक इन माल उसरी युसरन इंद माल उसरी युसरा। तो अब ये बात समझ लो कि तंगी के साथ, मुश्किल के साथ आसानी भी होती है। ये बात दो मरतबा इरशाद फरमाई अल्लाह ताला ने, तो इन माल उसरी युसरा, कि हर मुश्किल के साथ एक आसानी होती है, हर मुश्किल के साथ एक आसानी होती है। ये अल्लाह तबारक तआला ने जोर देकर दो मरतबा ये बात इरशाद फरमाई। इसमें देखने की बात यह है कि लफ्ज ये इस्तेमाल फरमाया कि मुश्किल के साथ आसानी, साथ साथ के माना दो होते हैं। एक तो ये कि जिस वक्त मुश्किल आ रही है उसी वक्त आसानी भी है, और मुहावरे में बाद औकात ये भी कहा जाता है कि मुश्किल के बाद अगर आसानी आ जाए तो भाई मुश्किल के साथ ही आसानी भी आ गई। दोनों बातें यहां पर मकसूद हैं। एक तो जिस वक्त मुश्किल आ रही होती है, कोई परेशानी, कोई सदमा, कोई गम इंसान के ऊपर तारी होता है, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐन उस सदमे के वक्त में भी और ऐन उस गम और परेशानी के वक्त में भी
बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि अगर इंसान उन पर गौर करे तो वो आसानी का सबब बन जाती है, उस मुश्किल को आसान कर देती हैं। मगर हम चूंकि बेसब्रे वाके हुए हैं, इस वास्ते अगर जरा भी कोई तकलीफ आ जाती है तो इंसान उस तकलीफ को ले बैठता है और उस तकलीफ के साथ ही अल्लाह तबारक व तआला की जो बेशुमार नेमतें हैं उनको भूल जाता है। तो उसका नतीजा यह है कि उस छोटी सी तकलीफ के ऊपर आदमी शिकवा करने लगता है, उस छोटी सी तकलीफ को ले बैठता है, उसको अपने लिए परेशानी का सबब बना देता है, नेमतों को भूल जाता है। मिसाल इसकी यह है, एक अदना सी मिसाल, कि मसलन बीमारी आई, कोई बीमारी, और उस बीमारी के अंदर तकलीफ है, कोई दर्द है, कोई परेशानी है, बुखार चढ़ गया है या कोई और बीमारी लायक हो गई है, तो बेशक ये तकलीफ तो है, मुश्किल तो है, लेकिन अगर इंसान गौर करे तो हर इंसान को उस मुसीबत में, उस तकलीफ में बेशुमार नेमतें भी मुयस्सर होती हैं। मसलन बुखार चढ़ा हुआ है, अब आदमी तो उसी बुखार को लेकर बैठ गया कि मुझे बुखार चढ़ गया, लेकिन अगर देखे तो जिस्म के सारे आज़ा ठीक ठीक काम कर रहे हैं, आंखें सही तरीके से देख रही हैं, कान सही तरीके से सुन रहे हैं, जबान से के अंदर बोलने की ताकत मौजूद है, तो उस खास बीमारी के साथ ही अल्लाह तबारक वताला ने बेशुमार नेमतें भी दे रखी हैं। आदमी अगर ये तसव्वुर करे कि बुखार भी है, बुखार है, लेकिन अगर बुखार के साथ मुझे बिनाई की ताकत ना होती, मुझे बोलने की ताकत ना होती, मेरे सुनने की ताकत ना होती, तो मेरा क्या हाल बनता। लेकिन अल्लाह तबारक वताला ने अपने फजल करम से ये सारी सलाहियतें मेरी बहाल रखी हुई हैं। अगर आदमी ये गौर करे तो उसको पता चले कि इसी एक मुश्किल के साथ कितनी आसानी अल्लाह ताला ने अता फरमा रखी है। मेरे वालिद माजिद कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहु के उस्ताद थे हजरत मौलाना सैयद असगर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मियां साहब के नाम से मशहूर थे, बड़े वलीउल्लाह बुजुर्ग थे। एक मरतबा वो बीमार हो गए, बुखार बहुत शदीद था। मेरे वालिद रहमतुल्लाह अलैह उनकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए तो जाकर पूछा कि हजरत कैसे मिजाज है, बुखार में जल रहे थे हजरत उस वक्त, तो पूछा हजरत कैसे मिजाज है, तो फरमाया भाई अल्लाह ताला का शुक्र है मेरी आंखें ठीक काम कर रही हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है मेरे कान ठीक काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है मेरी जबान ठीक काम कर रही है, अल्लाह ताला का शुक्र है कि मेरा दिल सही काम कर रहा है, अल्लाह ताला शुक्र है जिगर ठीक महफूज है, अलबत्ता बुखार हो गया, दुआ करो अल्लाह ताला वो भी दूर फरमा दिया। यह है एक मोमिन की बात कि पहले जितनी नेमतें थीं उनका इस्तेहजार किया, उनके ऊपर तवज्जो दी, उन पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, और फिर साथ में उसके बाद तकलीफ का जिक्र किया, बेशक ये तकलीफ है, दुआ करो कि अल्लाह ताला वो भी जाहिल फरमा दे। यह इन माल उसरी युसरन के उस तंगी के साथ, मुश्किल के साथ आदमी तसव्वुर करे तो अल्लाह ताला की तरफ से आसानी के कितने असबाब। फिर ये देखो कि अगर कोई शख्स बीमार हो जाए और तीमारदार कोई ना हो, पैसे इतने ना हो कि इलाज करा सके, कोई हमदर्दी का कलिमा कहने वाला मौजूद ना हो, तो कितनी वो बीमारी शदीद हो जाए। लेकिन अगर बीमारी है लेकिन हमदर्द तीमारदार भी मौजूद है, हमदर्द वालिज मौजूद है, डॉक्टर या तबीब मौजूद है जो इलाज करने, दवा मौजूद है कि वो खा रहा है, तो उस तंगी की हालत में भी अल्लाह ताला ने कितने असबाब आसानी के पैदा फरमा रखे हैं। ये मैंने छोटी सी मिसाल दी है, दुनिया की हर तकलीफ में अगर देखा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से साथ ही साथ बहुत सारी नेमतें भी मौजूद होती हैं। फिर एक बात और कि मोमिन के लिए ये तसव्वुर कि जो कुछ तकलीफ मुझे पहुंच रही है वो अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत और मशीयत से पहुंच रही है, और इस तकलीफ के नतीजे में मेरे गुनाह माफ हो रहे हैं, मेरे दर्जे बुलंद हो रहे हैं। क्योंकि हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी बंदे को कांटा भी चुभ जाए
तो अल्लाह ताला उसकी मगफरत का जरिया बनाते हैं, उसके दर्जात की बुलंदी का जरिया बनाते हैं। यहां तक फरमाया हत्तल हम्मा युहम्मुहु, यानी यहां तक के अगर कोई किसी को परेशानी लायक हो गई है, कोई जहनी परेशानी लायक हो गई है, उस पर भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अजर मिलता है। तो ऐन तकलीफ के वक्त में भी, ऐन मुश्किल के वक्त में भी अल्लाह तबारक व तआला ने उस मुश्किल को एक मोमिन के लिए इस तरह आसान कर दिया है कि भाई ये तो मुश्किल जो कुछ भी आ रही है तकदीर का हिस्सा है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुश्किल के नतीजे में मुझे गुनाहों की मगफरत अता फरमाई है, मेरे दर्जात बुलंद फरमाए हैं, मुझे जो सवाब मिल रहा है, ये तसव्वुर उस मुश्किल और परेशानी को हल्का कर देता है। तो इन्ना माल उसरी युसरा, हर तंगी के साथ ही साथ, आगे पीछे नहीं, साथ ही साथ आसानी भी है। और ये आसानी मैंने अर्ज किया दो तरह है कि एक तो बहुत सारी नेमतें जो मौजूद हैं उसका आदमी तसव्वुर करे तो तकलीफ की शिद्दत में कमी का एहसास होता है, और दूसरी तरफ उस तकलीफ पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो अजर व सवाब है, जो गुनाहों की मगफरत हो रही है, उसका अगर तसव्वुर करे तो एक मोमिन के लिए वो तकलीफ हल्की हो जाती है, और इस तरह उसर के साथ यानी मुश्किल के साथ आसानी भी होती है। और दूसरी किस्म आसानी की वो है जो मुश्किल के बाद आती है, मुश्किल के बाद आती है, यानी ये अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत है कि अगर किसी शख्स पर कोई गम पड़ेगा, कोई तकलीफ आएगी, तो यहां तकलीफ कभी दायमी नहीं होती, गम दायमी नहीं होता, न खुशी दायमी है न गम दायमी है, हर तकलीफ के बाद फिर कोई ना कोई राहत और कोई ना कोई आसानी मुयस्सर आ जाती है। कभी उसके आने में आना जल्दी आ जाती है, कभी आने में कुछ वक्त लगता है, लेकिन आती जरूर है। बीमारी आती है तो फिर सेहत भी आ जाती है, इल्ला यह कि इंसान का वक्त ही खत्म हो गया हो तो दुनिया ही से रुखसत हो जाता है, लेकिन अगर जिंदगी है तो बीमारी के बाद सेहत भी आती है। अगर कोई तंगी है, रोजगार में तंगी है, कुछ अर्से रहेगी फिर अल्लाह तबारक व तआला उसको कुशादगी से तब्दील फरमा देंगे। कोई और सदमा पेश आया है, वो सदमा कुछ दिन रहेगा, उसके बाद इंसान भूल ही जाएगा और उसको उस वो तंगी और आसानी फिर पैदा हो जाएगी। तो इन माल उसरी युसरा, आदमी को यह समझना चाहिए कि जब कभी कोई तकलीफ आ रही है तो यह तकलीफ दायमी नहीं होगी। हां, दायमी तकलीफ तो अल्लाह बचाए आखिरत में है, अगर अल्लाह ताला की का कोई बंदा नाफरमान है या काफिर है तो फिर वो जो तकलीफ है वो कभी खत्म होने वाली नहीं है। दुनिया की जो तकलीफ है वो किसी न किसी दिन खत्म होगी और उसके बदले में युसर और आसानी हासिल होगी। तो नबी करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये वाकयात याद दिलाकर कि हमने आपका सीना खोला, आपके के ऊपर जो बोझ पड़ा हुआ था वो हमने हल्का कर दिया, और बीच में मैं भूल गया वरफाना लक जिक्रक, कि हमने आपके तज़किरे को बुलंद मकाम अता फरमाया, ये सारी की सारी बातें जो है ये इस बात की दलील है कि तंगी के साथ आसानी होती है। ये जो फरमाया कि वरफाना लक जिक्रक, हमने आपके जिक्र को बुलंद मकाम अता फरमाया, क्या बुलंद मकाम अता फरमाया। एक रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये जो अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे तज़किरे को हमने बुलंद मकाम अता फरमाया है, इसका क्या मतलब है। तो हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपके जिक्र को अपने जिक्र के साथ मिला दिया है। जहां ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाता है वहां मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कहा जाता है, जहां अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा अजान में बुलंद की जाती है वहां अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह की भी बुलंद की जाती है, जहां अपने अल्लाह कहा जाता है कि अल्लाह की इताअत करो वहां अपने और रसूल भी कहा जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। और ये नजारा इस कायनात में किसी और शख्स को नसीब नहीं हुआ होगा कि ये पूरी दुनिया जो है ना, दुनिया का जो पूरा कायनात, दुनिया की जो कुरा है,
कोई लम्हा ऐसा नहीं है कि जहां दुनिया के किसी न किसी हिस्से में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी न लिया जा रहा हो, क्योंकि हर वक्त कोई दुनिया में कहीं ना कहीं कोई ना कोई नमाज का वक्त शुरू हो रहा होता है और उस नमाज के वक्त में अजान की सदाएं बुलंद हो रही होती हैं और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा जा रहा होता है। ये शरफ इस कायनात में सिवाय नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी को नसीब नहीं हुआ कि आपका नाम नामी हर लम्हे इस कायनात में लिया जा रहा है। और सच्ची बात तो यह है कि इसी नाम नामी की बरकत से ये दुनिया कायम है। जिस दिन ये नाम नामी अल्लाह बचाए उसका उसका लेने वाला कोई नहीं रहेगा, कयामत आ जाएगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये शरफ सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया और इकबाल ने इसी को कहा है कि दस्त में मौज की आगोश में तूफान में है, चीन के शहर मराकेश के बयाबान में है। और अल्लाह तबारक व तआला ने जो आपको मर्तबा अता फरमाया तो फरमाया कि आसमान की निगाहें यह नजारा अबद तक देखेंगी क़यामत तक, रिफाते शान रफाना लक जिक्र देखें। अल्लाह तबारक बता रहे जो बल मकाम अता फरमाया उसका नजारा सारी कायनात में कराया जा रहा है। तो ये इनाम अल्लाह तबारक बता ने अता फरमाया कि देखो एक तरफ आपके ऊपर वो बोझ था जिसने आपकी कमर तोड़ रखी थी, लेकिन फिर अल्लाह तबारक बता ने यह आसानी अता फरमाई कि आपके काम भी आसान कर दिए और आपके तज़किरे को वो मकाम बख्शा जो कायनात में किसी को भी नसीब नहीं हुआ। इन्ना मअल उसरि युसरा। और फिर दोबारा कहा इन्ना मअल उसरि युसरा कि एक मरतबा नहीं दो मरतबा कहा कि तंगी के बाद आसानी आती है। और इसमें अरबी जबान का एक कायदा है जिसके मतलब ये निकलता है कि एक ही चीज अगर दो मरतबा जिक्र की जा रही है तो एक चीज अलिफ लाम के जरिए जिक्र की जाती है, एक बगैर अलिफ लाम के, तो जो अलिफ लाम के साथ जिक्र की जाती है वो तो एक ही होती है और जो बगैर अलिफ लाम के जिक्र की जाती है वो दो होती है। लिहाजा इस आयत में इशारा है कि एक तंगी आएगी तो दो आसानी आएंगी, एक तंगी आएगी तो दो आसानी आएंगी। चुनाचे खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा यह हकीकत इरशाद फरमाई कि अल्लाह तबारक व तआला का ये करम देखो कि एक तंगी के साथ दो आसानियां थी। दो आसानियां, एक ये कि बाज़ात तो दुनिया ही के अंदर एक तंगी की वजह दो आसानियां मिल जाती हैं, और अगर दूसरे लिहाज से देखें तो एक आसानी दुनिया के अंदर और एक सारी आखिरत के अंदर कि उस मुश्किल और परेशानी के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी आसानी फिर अता फरमाते हैं और फिर आखिरत के अंदर भी अता फरमाते हैं। ये बात हर मोमिन को हर परेशानी के वक्त में ज़हन-नशीन रखनी चाहिए कि इन्ना मअल उसरि युसरा, तंगी के बाद दो आसानियां इंशाल्लाह आएंगी और जरूर आएंगी। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से इस हकीकत को हमें समझने की तौफीक अता फरमाए और उसका शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अब वक्त खत्म हो गया, बाकी तफसील इंशाल्लाह अल्लाह ने जिंदगी दी तो ईद उल अज़हा के बाद अर्ज करूंगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।